अस्सलाम वालेकुम संगत संगत पाकिस्तानी दा जुगाड़ चेक कर चस ना आवे तो पैसे वापस हैं। मैं आके यार इतना बे मुल्क जी सोच खत्म थी है ना पाकिस्तानी नहीं को शुरू थी वेंदी है। ये ट्रैक्टर है सोने वाले ट्रैक्टर है FIAT 480 ट्रैक्टर है ते क्रैन दी नुमाइश को दी वदन excavator बने वदन है माशाल्लाह वाह भाई वाह। चेक कर रहे हो क्या ना ये तो बजरी खत्म थी थी ना बजरी खत्म न थी पी होंगी हूँ ट्राली को भर दे जबरदस्त सीन है यार। सोच सोच पाकिस्तानी की सोच वाह वाह भाई यार वाह। तजर्बे करें दे सराकी ये तो पता हो गया चेक करें दा यार ज़्यादा खर्चा होंगे ना पैसे ज़्यादा डीजल का खपारा ज़्यादा पाकिस्तानी जुगाड़ है ना। ये एक मैं सुनिए गल दोस्त दसेंदा पिया कि एक जगह ते गैर मुल्क वाले हैं उन्हें गड्डी का काबला ना खुलता भी है गोटा पाने चाबियां सब शायद मंगवाई खड़े हैं काबला ना खुलता भी है। उन्हें आके सही छो पाकिस्तानी कारीगर को पाकिस्तानी कारीगर जड़े वाले ये ना उन्हें आके सही ये सारे तुआडे औजार सारे कम नहीं आते सारे अपने औजार इतना इस्तेमाल की हैं। उन्हें परले सोचण पाए जन उन्हें आके यार केड़े औजार हो सन कारीगर जड़ा पाकिस्तानी है जी वो अपने शगिर्द को आके 4000 पाकिस्तानी औजार वो उस्ताद गए छेड़ियाँ थोड़ा चाहती है सज जड़े वाले लगे ना 3-4 सट्टा मजाल काबला न खुलिया काबला खोल के साइड दे वन पे वो आके यार वाकई पाकिस्तानी औजार है ते पाकिस्तानी जुगाड़ है। हाँ ये तो यार हर मुल्क वाले गैर मुल्क वाले मने ने ना तो आदन पाकिस्तानी पाकिस्तानी इन वास्ते मैं आता यार जितना बिन्ने मुल्कों की सोच खत्म थी है ना पाकिस्तानी जो उठाऊँ शुरू थी है बे मुल्क ही नवी नवी चीज़ा ईजाद करें लेकिन उन्हें दी ज़्यादा शौक है नहीं होती जो पाकिस्तानी ईजाद करें ना अपने तजर्बे से अपने फार्मूले लेने जवान बस चस आ वेंदी है। देख सही ट्रैक्टर को पुट्ठा स्टेयरिंग ला दी तने काम करें वधे छोटी जी ट्रैक्टर की जेन देते वड्डा कम ओ दिखा नहीं तुसा मोटरसाइकिल रेड़े लई वदन गैर मुल्क ने इको दू सवारे किते बनाए लेकिन पाकिस्तानियन जड़े जड़े के 15-15 20-25 बंदे होंगे उते बिलाई वधे उन्हें ये डिटे वे अगो टप्पे ते कितना वजन लोड की वधाई रक्शे वाला रेड़े वाला फटे रेड़े वाला यार एक इजाद तुसा करनी है गैर मुल्क वाले हो ते